हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। और फिर से स्वागत है आपका मेरे चैनल पर यानी कि टेक विजन पर। और आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ सैमसंग के इस नए गैजेट की। तो ये है सैमसंग का M20, बहुत ही लेटेस्ट वर्जन है। तो मैंने इसको आज ही परचेज़ करा है, तो मैंने सोचा आप लोगों के लिए एक वीडियो बना देता हूँ। तो चलिए इसकी ब्रांडिंग देख लेते हैं। सामने बहुत ही अच्छा M20 का पिक्चर दिया हुआ है, पीछे कुछ हाईलाइट्स कर रखे हैं। इन्फिनिटी वी डिस्प्ले है, ड्यूल कैमरा यहाँ पर हाईलाइट कर रखा है। उसके बाद 5000 mAh की बहुत बड़ी बैटरी लगी हुई है इसके ऊपर। 16 सेंटीमीटर का फुल HD डिस्प्ले है। तो चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। ड्यूल सिम है और ये मेड इन इंडिया है। तो चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। इसके बॉक्स को यहाँ पर पहले हम लोगों को मिल जाता है सेलफ़ोन, जो कि है ब्लू कलर का, मैंने मंगाया है। उसके बाद आप लोगों को एक ब्लैक कलर का वेरिएंट भी इसमें देखने को मिल जाता है। यहाँ पर होगा कुछ पेपर वर्क, जहाँ तक मुझे लगता है। तो मैं इसको ओपन करके दिखा देता हूँ। फ़ोन को हम लोग रख देते हैं साइड में, पेपर वर्क देख लेते हैं। ये जैसा कि देख रहे होंगे आप लोग, लॉक गाइड है, रीजनल लॉक गाइड। उसके बाद यहाँ पर वारंटी कार्ड मिलता है और यहाँ पर कुछ सैमसंग का यूज़र मैनुअल मिल जाता है। तो इसको हम लोग रख देते हैं साइड में। फटाफट से देख लेते हैं बॉक्स कंटेंट्स को। और यहाँ पर एक फ़ास्ट चार्जर हमें मिल जाता है। जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे, यहाँ पर 1.67 वोल्ट का चार्जर है। तो ये बहुत ही अच्छा है, इस प्राइस रेंज में एक फ़ास्ट चार्जर मिलना बहुत ही अच्छी बात है। तो चलिए इसको भी हम लोग साइड में रख देते हैं। यहाँ पर एक USB केबल मिल जाती है, USB टाइप सी केबल, जो कि बहुत अच्छी बात है। टाइप सी अधिकतर फ़ोन्स में हम लोगों को देखने को मिल जाता है। देख लीजिए, वाइट कलर की बहुत ही प्रीमियम सी USB टाइप सी केबल हम लोगों को मिल जाती है। और यहाँ पर मिल जाता है एक सिम इजेक्टर टूल। तो चलिए बॉक्स को रख देते हैं साइड में। फ़ोन पे आ जाते हैं और फ़ोन के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। ये फ़ोन पर आ जाते हैं, फ़ोन की बात करते हैं। आपको सामने इन्फिनिटी डिस्प्ले मिल जाता है, 6.3 इंच का बहुत बड़ा डिस्प्ले मिल जाता है। मैं ऑन करके दिखा देता हूँ, मैंने पूरा सेटअप कर लिया है। ये देखिए, इन्फिनिटी डिस्प्ले आप लोगों को मिल जाता है फुल HD क्वालिटी का। तो मैंने सेटअप कर लिया है। बैक कैमरा मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। 13+5 मेगापिक्सल का बैक कैमरा है। 120 डिग्री के लिए आप लोगों को इस बटन को प्रेस करना होगा। ये देखिए, बहुत ही वाइड एंगल 120 डिग्री में मिल जाता है। और ये नॉर्मल मोड है। तो दोनों मोड्स बहुत अच्छे हैं। लाइव फोकस का आप लोगों को ऑप्शन मिल जाता है इसमें, तो वो भी एक अच्छी चीज़ हो जाती है। उसके बाद मैं आ जाता हूँ होम पर। और जो इसके नेविगेशन बार है, ये दिए हुए हैं सेम S8 S9 की तरह। तो आप लोगों को UI बहुत पसंद आएगा इसका। मैं फ़ोन को ऑफ़ करके साइड में आप लोगों को मिल जाता है एक पावर लॉक अनलॉक बटन, ऊपर आ जाता है वॉल्यूम कीज़। दूसरी साइड आप लोगों को मिल जाता है सिम इजेक्टर ट्रे, जो कि आप सिम इजेक्टर टूल से खोल सकते हैं। तो इसमें हाइब्रिड सिम स्लॉट नहीं मिलता है, जो कि बहुत अच्छी बात है। आप लोग मेमोरी कार्ड के साथ साथ 2 सिम्स को भी यूज़ कर सकते हैं। नीचे आप लोगों को मिल जाता है एक स्पीकर की होल्स, और यहाँ पर आप लोगों को मिल जाता है एक प्राइमरी माइक्रोफोन। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर चार्जिंग पोर्ट मिलता है, 3.5 mm जैक मिलता है। ऊपर आप लोगों को मिल जाता है सेकेंडरी माइक्रोफोन, जो कि है नॉइज़ कैंसलेशन के लिए। पीछे जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे, 13+5 मेगापिक्सल का कैमरा यहाँ पर आपको मिलता है। ओवल शेप में आप लोगों को फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिल जाएगा। पीछे यूनिबॉडी है, तो यहाँ पर आप लोगों को कहीं पे भी कट्स नहीं देखने को मिलेंगे, जो कि बहुत अच्छी प्रीमियम लुक देता है इसको। पीछे सैमसंग की ब्रांडिंग है और सिंगल टोन आपको लोगों को LED फ्लैश मिल जाएगा।